नमस्कार दोस्तों, मैं विनय मंगल ज्योति। मुझसे कुछ शेर हो पाए हैं तो मैं कहा आप लोगों को सुना दिया जाए और आप लोग सुन के बताइए कितने बड़े शेर हैं। और सच्चाई तो यह है कि आप लोग सुनेंगे उसके बाद वो शेर बनेंगे। अभी तो कुछ लाएंगे हैं। और उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर कर लें, क्योंकि आपके सुनने से शेर तो बड़े हो जाएंगे, लेकिन ये शायर बड़ा कब होगा जब उसके ढेर सारे सब्सक्राइबर और फॉलोअर होंगे। तो मैं पहला शेर पढ़ता हूँ। ये माना कि मुझ में कुछ भी सहूर नहीं है। ये माना कि मुझ में कुछ भी सहूर नहीं है। ये माना कि मुझ में कुछ भी सहूर नहीं है, पर ये तो तय है। ये माना कि मुझ में कुछ भी सहूर नहीं है, पर ये तो तय है मेरे लहजे में जी हुजूर नहीं है। ये माना कि मुझ में कुछ भी सहूर नहीं है, पर यह तो तय है कि मेरे लहजे में जी हुजूर नहीं है। और शेर ये है, सिखाने वाले तो बहुत हैं इस शहर में। सिखाने वाले तो बहुत हैं इस शहर में, हर किसी की माना जाए ऐसा दस्तूर नहीं है। हर किसी की माना जाए ऐसा दस्तूर नहीं है। इस शेर को पढ़ के थोड़ा सा कन्फ्यूजन सा हो जाता है कि ये शेर खुददार आदमी पे था, खुददार इंसान पे था या मगरूर इंसान पे था। खुददारियत पे था या मगरूरियत पे था। बड़ा बारीक फ़र्क होता खुददारियत और मगरूरियत में। तो मैं अगला शेर पढ़ता हूँ, आप लोग खुद समझ जाएंगे ये खुददार इंसान पर शेर है। अगला शेर ये है, इसका मतलब ये नहीं, इसका मतलब ये नहीं किसी बात का अभिमान लेता हूँ। इसका मतलब ये नहीं किसी बात का अभिमान लेता हूँ, जब भी कोई कुछ भी सही कह दे। इसका मतलब ये नहीं कि किसी बात का अभिमान लेता हूँ, जब भी कोई कुछ भी सही कह दे बेझिझक मान लेता हूँ। जब भी कोई कुछ भी सही कह दे बेझिझक मान लेता हूँ। और शेर ये है, मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी ना समझ बेखबर। मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी ना समझ बेखबर। हद से गुजर जाना आता है मुझे, हद से गुजर जाना आता है मुझे, एक बार जब भी ठान लेता हूँ। हद से गुजर जाना आता है मुझे, एक बार जब भी ठान लेता हूँ। और अब एक खुददार आदमी, आप समझ गए कि खुददारियत पे शेर है, खुददार आदमी पे शेर है। तो एक खुददार आदमी अपनी ज़िंदगी में सोचता क्या होगा, उस पर हमने एक शेर लिखा है, आप सुने। पलकों पर समंदर, पलकों पर समंदर आंखों में तूफान लिए फिरता हूँ। पलकों पर समंदर आंखों में तूफान लिए फिरता हूँ, किसी मजलूम के काम आऊं बस यही अरमान लिए फिरता हूँ। पलकों पर समंदर आंखों में तूफान लिए फिरता हूँ, किसी मजलूम के काम आऊं यही अरमान लिए फिरता हूँ। और शेर ये है, वो डराता है मुझे कि मेरा अंजाम क्या होगा। वो डराता है मुझे कि मेरा अंजाम क्या होगा। अपनी मुट्ठी में मैं अपनी मुट्ठी में कई अंजामों का अंजाम लिए फिरता हूँ। अपनी मुट्ठी में कई अंजामों का अंजाम लिए फिरता हूँ। और वो कैसे कैसे डराता है, इस पे मैं एक शेर पढ़ता हूँ, किस किस तरीके से वो डराता है। वो डराता है मुझे बरसात के जुबानी समंदर से। बरसात में जब चारों तरफ पानी लग जाता है तो लोग बातें करते हैं कि ये तो समंदर हो गया, और 4 घंटे बाद सूख जाता है। वो डराता है मुझे बरसात के जुबानी समंदर से। वो डराता है मुझे बरसात के जुबानी समंदर से। बेखबर है, बेखबर है वो मेरे अंदर के रूहानी मंजर से। वो डराता है मुझे बरसात के जुबानी समंदर से, बेखबर है मेरे अंदर के रूहानी मंजर से। और शेर ये है, इन बहकते जुगनुओं को, इन बहकते जुगनुओं को कौन मुंह लगाए। इन बहकते जुगनुओं को कौन मुंह लगाए। हम तो मतवाले हैं, हम तो मतवाले हैं, गुजर जाते हैं तूफानी समंदर से। हम तो मतवाले हैं, गुजर जाते हैं तूफानी समंदर से। और समंदर पे एक शेर पढ़ता हूं। समंदर पर शेर ये है, देखे हैं कई समंदर, देखे हैं कई समंदर जिंदगी की इस भंवर में। लोगों ने समंदर में कई भंवरें लिखी, ऐसी भंवर वैसी भंवर। तो हमने सोचा
कि नहीं, समंदर एक छोटी चीज़ है, जो जिंदगी की भंवर है उसमें बहुत सारे समंदर होते हैं, तो मैंने भंवर में ही समंदर लिखने की कोशिश करी। देखे हैं कई समंदर जिंदगी की भंवर में, देखे हैं कई समंदर जिंदगी की भंवर में, मोड़े हैं कई दरिया आशिकों के सफर में। देखे हैं कई समंदर जिंदगी की भंवर में, मोड़े हैं कई दरिया दीवानों के सफर में। जिंदगी तब शर्म से पानी पानी हो गई, शेरे है। जिंदगी तब शर्म से पानी पानी हो गई, जब उतरे हैं लोग बेहयाई की इस कदर में। जिंदगी तब शर्म से पानी पानी हो गई, जब उतरे हैं लोग बेहयाई की इस कदर में।